सुनो, ये 3 बातें जरूर जान लो। फर्स्ट, अगर आज तुम गरीब हो और लोग तुम्हारी गरीबी का मजाक उड़ाते हैं तो मेरे भाई सब्र करो और मेहनत करते रहो, क्योंकि समय इतना ताकतवर है कि कोयले को भी हीरा बना देता है। तुम्हारा भी समय आएगा। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि तुम्हारी कामयाबी शोर मचाए। सेकंड, हमेशा उन्हीं लोगों से सलाह लिया करो जो लोग मंजिल के बेहद करीब जाकर वापस लौटे हैं। उनके पास जिंदगी को जीने का हुनर मिलेगा जो तुम्हें आगे जाने का सही रास्ता दिखाएगा। थर्ड, ये बात हमेशा याद रखना, जो लोग सबके होते हैं वो कभी किसी के नहीं होते।